इसका क्या करे? बेटा तू बीमार बच्चा है ना, बीमार पेशेंट है फिजिक्स में। अब तुम हॉस्पिटल में जाओ कि डॉक्टर साहब हमको दर्द हो रहा है, डॉक्टर कहे भैया लाओ भैंसे वाला इंजेक्शन ले आओ, एक ही बारी में दवाई देंगे, बहुत भीड़ है। घबराओगे ना, कौन सा पागल डॉक्टर आ गया। सारी दवाइयां जो 3 दिन की थी वो सारी कहेगी ना भैया अभी इसका इलाज कर ही देते हैं। लाओ भाई एफ्लोटॉक्सिन, प्लक्सोटॉक्सिन, मक्सोटॉक्सिन, लक्सोलॉक्सिन, डॉक्सोडॉक्सिन, और सबका कूट के आराम से पानी के साथ लेप बनाइए और इसके मुंह में ठोए से फेंक दीजिए।